अब 2 दिन पहले जैसे आंखों में हम लोग को जलन सी महसूस हो रही थी और मौसम भी जो था वो एक टाइप का मतलब सांस वास लेने में थोड़ा सा एक अजीब गरीब सी फीलिंग थी। लेकिन आज का मौसम देख करके ऐसा लगता है कि नहीं, जो भी आपने बोला एयर इंडेक्स जो है तो वाकई आज कंफर्टेबल भी है। मौसम ऐसा लग रहा है जिसे हाँ बारिश वारिश का ऐसा मौसम बना रहता है वही है, और मौसम साफ है आज। कल से तो थोड़ा फर्क है, लेकिन हवा खराब है, बच्चे परेशान है। मैं भी काफ़ी 7-8 किलोमीटर घूमता था, मैं भी 3 किलोमीटर दिया है। बाकी जो बुजुर्ग थे, मैं देखता हूँ अभी रोड पर 100% जो आदमी थे उसमें 30% ही आ रहा है। एक पोर्शन से डर रहा है काफ़ी, क्योंकि उनको किसी को दमा का प्रॉब्लम है, किसी को है, लेकिन दिक्कत है आज 30% भी आदमी इस रोड पर नहीं दिखाई देता। नहीं तो जब मैं सुबह 5-5:15 निकलता था तो यहाँ बहुत सारी भीड़ रहती थी, लेकिन दिक्कत है। लेकिन कल से कुछ राहत है। इससे पहले तो इतना पोल्यूशन था कि हमें थोड़ा तकलीफ भी हो रहा था। इस कारण देख सकते हो कि हमारा आवाज़ में भी बदलाव आ गए हैं, सर्दी जुकाम भी हो गया। मगर अभी आज सुबह हल्की सी बारिश हुई है, इस कारण थोड़ा बेटर फील कर रहे हैं। आज 1-2 दिन से जो मुझे लग रहा है एयर क्वालिटी का फ़र्क वो साफ दिखाई दे रहा है कि सांस लेने में मुझे तकलीफ नहीं लग रही। नहीं तो रोज़ाना जाते में ऐसा लगता था सांस फूल रहा है, मैं थोड़ी देर रुक जाऊं। लेकिन आज का वेदर जो इतना क्लियर है और एयर इतनी क्वालिटी अच्छी लग रही है, चाहे पहले से कम है